हरे कृष्णा। आज का मेरा टॉपिक है नीड ऑफ ए स्पिरिचुअल मास्टर। टॉपिक स्टार्ट करने से पहले वी विल चैंट सम प्रेयर्स। ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, ओम नमो भगवते वासुदेवाय, नारायणं नमस्कृत्यं नरं चैव नरोत्तमं देवीं सरस्वतीं व्यासं ततो जय मुदीरये नष्टप्रायेषु अभद्रेषु नित्यं भागवत सेवया भगवती उत्तमा श्लोके भक्तिर्भवति नैष्ठिकी। हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे। भगवद गीता एज इट इज चैप्टर नंबर 2 वर्स 7। कार्पण्य दोषोपहत स्वभाव पृच्छामि त्वां धर्म सम्मूढचेतः यच्छेषा निश्चितं ब्रूहि तन्मे शिष्यस्तेऽहं शाधिमां त्वां प्रपन्नम्। वर्ड टू वर्ड मीनिंग। कार्पण्य माइजरली, दोष वीकनेस, उपहता बीइंग इन्फ्लिक्टेड बाय, स्वभाव करेक्टरिस्टिक्स। पृच्छामि आई एम आस्किंग, त्वां अन टू यू, धर्म रिलीजन, सम्मूढ बिविल्डर्ड, चेतः इन हार्ट, यत वॉट श्रेय ऑल गुड, स्यात मे बी, निश्चितम कॉन्फिडेंटली, ब्रूही टेल, तत दैट मी अंटू मी, शिष्य डिसाइपल, ते योर, अहम आई एम, शाधी जस्ट इंस्ट्रक्ट, माम मे, त्वाम अंटू यू, प्रपन्नम सरेंडर्ड। ट्रांसलेशन। Now I am confused about my duty and have lost all composure because of weakness. In this condition, I am asking you to tell me clearly what is best for me. Now I am your disciple and a soul surrender unto you. Please instruct me. Purport by Srila Prabhupada. By nature's own way, the complete system of material activities is a source of perplexity for everyone. In every step, there is perplexity, and therefore it behooves one to approach bona fide spiritual master who can give one proper guidance for executing the purpose of life. All Vedic literatures advise us to approach bona fide spiritual master to get free from the perplexities of life, which happen without our desire. They are like a forest fire that somehow blazes without being set by anyone. Similarly, the world situation is such that perplexities of life automatically appear without our wanting such confusion. No one wants fire, and yet it takes place and we become perplexed. The Vedic wisdom therefore advises that in order to solve the perplexity of life and to understand the science of the solution, one must approach a spiritual master who is in the disciplic succession. A person with a bona fide spiritual master is supposed to know everything. One should not therefore remain in material perplexities, but should approach a spiritual master. This is the purport of this verse. He is the man in material perplexities. It is he who does not understand the problems of life. In the Garga Upanishad, the perplexed man is described as follows. Yo vai tadaksharam gargi aviditva samalalokat preti sakripanaha. Miserly man who does not solve the problems of life as a human and who thus quits this world like the cats and dogs without understanding the science of self-realization. This human form of life is a most valuable asset for the living entity who can utilize it for solving the problems of life. Therefore, one who does not utilize this opportunity properly is a miser. On the other hand, there is a Brahmana, or he who is intelligent enough to utilize his body to solve all the problems of life. The Kripanas or miserly person waste their time in being overly affectionate for family, society, country, etc. In the material conception of life, one is often attached to family life, namely to wife, children and other members on the basis of skin disease. The Kripana thinks that he is able to protect his family members from death. Or the Kripana thinks that his family or society can save him from the worries of death. Such family attachment can be found even in lower animals who take care of children also. Being intelligent, Arjuna could understand that this affection for family members and his wish to protect them from death were the causes of his perplexities. Although he could understand that his duty to fight was awaiting him, still on account of miserly weakness,
he could not discharge the duties. He is therefore asking Lord Krishna, the Supreme Spiritual Master, to make a definite solution. He offers himself to Krishna as a disciple. He wants to stop friendly talks. Talks between the master and the disciple are serious, and now Arjun wants to talk very seriously before the recognized spiritual master. Krishna is therefore the original spiritual master of the science of Bhagavad Gita, and Arjun is the first disciple for understanding the Gita. How Arjun understands the Bhagavad Gita is stated in the Gita itself, and yet foolish mundane scholar explained that one need not submit to Krishna as a person, but to the unborn within Krishna. There is no difference between Krishna's within and without, and one who has no sense of this understanding is the greatest fool in trying to understand Bhagavad Gita. ॐ अज्ञानं तिमिरन्धस्य ज्ञानञ्जनशलाकया चक्षुरुन्मीलितं येन तस्मै श्रीगुरुवे नमः. नमो विष्णुपादाय कृष्णपृष्ठाय भूतले श्रीमते भक्तिवेदान्त स्वामीनिति नामिने. नमस्ते सरस्वतीदेवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषा शून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे. जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवासादि गौर भक्तवृंद. हरे कृष्ण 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 हरे हरे, हरे राम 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 हरे हरे. तो इससे पहले वाले वर्सेस में हमने देखा था कि अर्जुन के अंदर क्या क्या गुड क्वालिटीज़ हैं. उसके अंदर दया थी, अहिंसा थी, मन पे कंट्रोल था, क्रोध नहीं था, ये सारी गुड क्वालिटी उसके अंदर मौजूद थी. लेकिन फिर भी युद्ध के मैदान में जब वो खड़ा था तो उसने वहाँ पर देखा और उस सिचुएशन में उसकी मॉरल वैल्यूज़ उसको पूरी तरह से मदद नहीं कर सकी. तो सिर्फ मात्र मॉरल वैल्यूज़ को अपने अंदर डेवलप करना विदाउट स्पिरिचुअलिटी, स्पिरिचुअलिटी का ज्ञान हमारे अंदर नहीं है लेकिन मॉरल वैल्यूज़ को हम डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं, अच्छी आदतों का विकास करने की कोशिश कर रहे हैं, तो वो ज़्यादा देर तक टिकती नहीं है अगर उसका बेस स्पिरिचुअलिटी पर नहीं टिका हो. तो ऐसे मॉरल करेक्टर्स इसके अंदर साइड इफेक्ट है स्पिरिचुअलिटी का. यदि हम स्पिरिचुअल बढ़ रहे हैं, आध्यात्मिक प्रोग्रेस कर रहे हैं, तो ये सारी जो क्वालिटीज़ है वो अपने आप हमारे अंदर डेवलप होती चली जाएंगी. और यदि हमारे पास स्पिरिचुअल ज्ञान नहीं है और डायरेक्टली मॉरल वैल्यूज़ को कंट्रोल करने की कोशिश कर रहे हैं या डेवलप करने की कोशिश कर रहे हैं तो उसके अंदर वो हम सक्सेस नहीं होंगे. कहीं ना कहीं ऐसी सिचुएशन हमारी लाइफ में आ जाएंगी कि हमारा धर्म समूढ़ है, मतलब हम विमुख हो जाएंगे, पता नहीं चलेगा क्या सही है क्या गलत है, परप्लेक्स्ड हो जाएंगे, कन्फ्यूज्ड हो जाएंगे. तो हमें मॉरल वैल्यूज़ डेवलप करने की जगह हमें अपने स्पिरिचुअल ज्ञान को डेवलप करना चाहिए, स्पिरिचुअलिटी की तरफ आगे बढ़ना चाहिए. तो यदि हम स्पिरिचुअलिटी तरफ आगे बढ़ेंगे तो समय रहते रहते सारी क्वालिटीज़ हमारे पास आ जाएंगी. और यदि हम स्पिरिचुअलिटी का अभाव रखते हैं, स्पिरिचुअलिटी अपनाते नहीं हैं और सिर्फ मॉरल वैल्यूज़ को अपना के रखते हैं तो समय रहते हमारी सारी मॉरल वैल्यूज़ हमारे किसी भी रक्षा के काम में नहीं आएंगी और समय रहते हमारा सारा ज्ञान परप्लेक्स हो जाएगा, हम कन्फ्यूज हो जाएंगे क्या सही है क्या गलत है. तो यहाँ पर अर्जुन यही बता रहे हैं कार्पण्य दोषोपहत स्वभाव. तो कार्पण्य मतलब होता है माइजर, कंजूस. कंजूस मतलब ये नहीं कंजूस जैसे हम देखते हैं कि धन का कंजूस है, मतलब धन है लेकिन उसको यूटिलाइज नहीं कर रहा है जो, उसको कंजूस बोलते हैं. मतलब एक तरह से बेसिक जो डेफिनेशन कंजूस की वो ये है कि उसके पास पर्याप्त सारी चीज़ें हैं किसी चीज़ को यूटिलाइज करने के लिए लेकिन वो उसको यूटिलाइज नहीं कर रहा, तो उसको बोला जाता है कंजूस. तो इसलिए हम सब अभी क्या हैं, सारे के सारे कंजूस हैं, माइजर हैं. तो इस समय ज़्यादातर लोग कंजूस ही हैं क्योंकि उनको बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी मिली है मनुष्य शरीर प्राप्त होकर. हम सबके पास जो मानव देह प्रभु ने हमको दी है यदि हम उसका प्रॉपरली यूटिलाइज नहीं कर रहे हैं पूर्ण रूप से तो हम वास्तव में सबके सब माइजर हैं, कंजूस हैं. और यदि हम इसका यूटिलाइज नहीं करेंगे समय रहते तो हमें बाद में पछतावा होगा. इसलिए जो मानव शरीर मिला है, मनुष्य शरीर मिला है, इसको रहते हमें भगवान को समझने की कोशिश करनी चाहिए, आध्यात्मिक ज्ञान पूरा लेना चाहिए ताकि हम ये ह्यूमन बॉडी मिली है इसका पूर्ण उपयोग कर सकें, संपूर्ण उपयोग कर सकें भगवत प्राप्ति में, स्वयं को पहचानने में और हमारी भगवत सेवा में. इसलिए हमेशा आदमी मनुष्य को माइजर नहीं होना चाहिए, कंजूस नहीं होना चाहिए क्योंकि शास्त्रों के अनुसार ये मानव देह बहुत दुर्लभ है. कई 84 लाख योनियों में हम भटकते भटकते दोबारा से हमें मानव योनि मिली है और यदि हम इस मानव योनि में भी पशु को जैसे काम करते रहे, सिर्फ आहार निद्रा भय और मैथुन. आहार निद्रा मतलब हम कैसे खाने में ही लगे रह गए, सोने में लगे रह गए या भय अपने आप को डिफेंड करने में लगे रह गए और मैथुन सेक्स लाइफ, इन चारों ये सारी चीज़ें जो हैं एक जानवर में भी पाई जाती है. हो सकता है उसके पास हमारे पास ज़्यादा फैसिलिटीज़ हैं इन सारी चीज़ों करने के लिए. तो ये चारों चीज़ें एक जानवर में भी पाई जाती है. जानवर में भी आहार निद्रा भय और मैथुन होता है और मनुष्य भी अगर इन चारों चीज़ों में ही रह गया तो वो पशु से ही बढ़कर नहीं है, पशु ही है, एक तरह से द्विपाद पशु कहलाता है.
अगर हम सिर्फ आहार भोजन के लिए जीवित हैं, निद्रा सोने के लिए जीवित हैं, डिफेंड अपने आप को बचाने के लिए जीवित हैं, अस्त्र पा रहे हैं, वो कर रहे हैं, सारी चीज़ें कर रहे हैं किसी अपने आप को डिफेंड करने के लिए, ऐसा नहीं है कि हमें ये सारी चीज़ें नहीं करनी चाहिए, लेकिन सिर्फ और सिर्फ इन्हीं चीज़ों में लगे रहना ये मनुष्य जीवन का सदुपयोग नहीं है, दुरुपयोग है। और इस प्रकार हम इस मनुष्य जो शरीर हमको मिला है, मानव शरीर जो हमको मिला है, उसका पूर्ण उपयोग नहीं कर रहे, सदुपयोग नहीं कर रहे। यदि हम आध्यात्मिक नॉलेज नहीं लेंगे, परमेश्वर के बारे में नहीं जानेंगे, कृष्णा के बारे में नहीं जानेंगे, तो वास्तव में हम अपने मानव देह के साथ अन्याय कर रहे हैं, आत्मा के साथ अन्याय कर रहे हैं। इसलिए हमें सदैव हमारा जो शरीर है, मानव देह है, सदैव इसका सदुपयोग करते हुए आध्यात्मिक मार्ग में आगे बढ़ते रहना चाहिए। अपना का जो अपोजिट है वो है ब्राह्मण। ब्राह्मण ब्रह्म जानाति इति ब्राह्मण, मतलब ब्राह्मण जानता है कि वो ब्रह्म क्या है, मैं कौन हूँ, परमेश्वर कौन है। जो ब्रह्म को समझ लेता है तो वही ब्राह्मण है, और वो ही मनुष्य देह का पूर्ण रूप से सदुपयोग कर सकता है। वो नहीं जो सिर्फ आहार निद्रा भय मैथुन में व्यस्त है, अपने आप को बचाने के लिए बहुत सारी चीज़ें बोलते रहते हैं, बहुत सारी चीज़ें करते रहते हैं। तो हम इतने ज़्यादा इन्वॉल्व हैं अपने आप को बचाने के लिए, इतने ज़्यादा इन्वॉल्व हैं कि हम ये भूल जाते हैं कि परमेश्वर की तरफ भी हमें ध्यान लगाना चाहिए। इवन हम परमेश्वर का भी कोई कोई प्रचार करते हैं तो खुद को बचाने के तौर पर करते हैं, ठीक है, जैसे तैसे करके इसमें परमेश्वर का लिंक है, परमेश्वर का जुड़ाव है, वो करना चाहिए। लेकिन वर्स्ट कंडीशन तो वो है जब भगवान के बारे में कुछ नहीं जानते, उनके बारे में कुछ सुनते नहीं हैं, उनके बारे में कुछ बोलना नहीं चाहते, तो वर्स्ट कंडीशन है, वो बोलते हैं तो सिर्फ उल्टी सीधी गालियाँ वाले निकालने के लिए बोलते हैं। तो ऐसे जो लोग हैं वास्तव में माइजर कहलाते हैं, जो अपने जो मनुष्य देह है इसका पूरा सदुपयोग नहीं करते हैं। दूसरा चीज़ है पहत स्वभाव। तो यहाँ पे दूसरा वर्ड है एक स्वभाव। स्वभाव तो सबकी एक करेक्टरिस्टिक नेचर होता है, सबका अपना अपना एक नेचर है। तो उस नेचर के अनुसार यदि कोई कार्य कर रहा है तब तक लाइफ जो है बिल्कुल स्मूथ चलती है, कोई दिक्कत नहीं आती। लेकिन कभी कभार ऐसा होता है कि मनुष्य को अपने स्वभाव से विपरीत भी कार्य करने पड़ते हैं ड्यूटीज़ के लिए, अपने धर्म के लिए। जैसे यहाँ पे जो अर्जुन है उसके उसका स्वभाव क्या है, अहिंसक, दया, सारी चीज़ें उसका स्वभाव है, क्रोध ना उसका स्वभाव में है। अब वो जो युद्ध कर रहा है वो अपने स्वभाव के विरुद्ध करना चाह रहा है युद्ध, अपने ही परिजनों से, अपने ही गुरुजनों से, तो उसके स्वभाव के विरुद्ध है ये सारी चीज़ें। अभी जो उसके ड्यूटीज़ को फॉलो करने के लिए, उसके धर्म को फॉलो करने के लिए जो अड़चन आ रही है वो है अब उसका स्वभाव। तो स्वभाव के कारण ही कभी कभार हम क्या करते हैं, परप्लेक्स हो जाते हैं, कन्फ्यूज हो जाते हैं स्वभाव के, क्या करें क्या ना करें। तो ऐसी परिस्थितियों में हम ये भी नहीं पहचान पाते कि क्या धर्म है क्या अधर्म है। धर्म और अधर्म में भेद करना आसान है, साफ पहचान में आ जाता है कि ये अधर्म है ये धर्म है। लेकिन कभी कभार मनुष्य ऐसी परिस्थितियों में फंस जाता है कि क्या धर्म, दो धर्म होते हैं, दोनों ही धर्म हैं, शास्त्र में दोनों को धर्म बताया, अब इनमें से क्या चूज करा जाए। वही अर्जुन की परिस्थिति है, जो उसका जो स्वभाव है उसके लिए उसका जो धर्म है, जो उसका जो निजी धर्म है वो उसको युद्ध करने से रोक रहा है, और उसकी ड्यूटी जैसे क्षत्रिय है, क्योंकि वो क्षत्रिय था और क्षत्रिय कभी भी युद्ध के लिए मना नहीं कर सकता, वो उसका धर्म होता है, तो ये भी धर्म है वो भी धर्म है। तो ऐसी परिस्थितियों में मनुष्य कन्फ्यूज़ हो जाता है जब दोनों जगह धर्म ही होते हैं, तो इसमें क्या करें। हर किसी के हम जो दुनिया के अंदर हैं सब एक तरह से परप्लेक्स हो जाते हैं कि ऐसी सिचुएशन में हम क्या करें। तो ऐसी परिस्थितियों में हमें गुरु को अपना पास जाना चाहिए, गुरु को ढूंढना चाहिए और उसकी शरण ग्रहण करनी चाहिए। यदि हमने सच्चे गुरु के पास हमको भगवान की दया से मिल जाता है और हम उसकी शरण में चले जाते हैं तो वो हमें गाइड कर सकता है हर तरह से, हमें रोक सकता है, तो अगर हम गलत कर रहे हैं सही कर, हमें सही दिशा दिखा सकता है। तो शिष्यस्ते हम धर्म सम्मूढ़ चेता। तो इसलिए यहाँ पे गुरु की आवश्यक, ऐसी परिस्थितियों में हमेशा गुरु की आवश्यकता होती है जो हमारी परप्लेक्सिटीज़ को, हमारे कन्फ्यूजन को दूर करे। तो यश श्रेयम, तो यहाँ पे दूसरा वर्ड है श्रेय। तो श्रेय का मतलब होता है दूरगामी लाभ, और प्रेय का मतलब होता है इसका अपोजिट जो है प्रेय। प्रेय मतलब इंस्टेंट सुख। तो हम ऐसे बहुत सारे कार्य होते हैं जो हम दूरगामी लाभ के लिए करते हैं, और ऐसे बहुत सारे कार्य होते हैं जो हम इंस्टेंट सुख के लिए करते हैं। जैसे मान लीजिए हमें प्यास लग रही है तो इंस्टेंट सुख क्या, हमें पानी मिल जाए पीने के लिए, तो हम जैसे ही पानी पीते हैं तो वो इंस्टेंट सुख से हमारी प्यास मिट जाती है, ऐसे हमारी भूख मिट जाती है। लेकिन प्रेय जो होता है वो इंस्टेंट सुख तो देता है लेकिन दूरगामी लाभ नहीं दे पाता। इसलिए कभी कभार हमें व्रत करने पड़ते हैं, कभी हम भोजन प्राप्त नहीं करते, कभी जल ग्रहण नहीं करते। तो इससे क्या होता है, ये हम क्यों कर रहे हैं, ताकि हमें दूरगामी लाभ इन सबसे मिल सके। दूरगामी लाभ क्या है, हम आध्यात्मिक उन्नति कर सके, परमेश्वर को समझ सके, हमें समझ सके, खुद को समझ सके, यही दूरगामी लाभ है श्रेय। तो इस श्रेय के लिए, तो यहाँ पे जो अर्जुन बोल रहा है वो बताइए श्रेय क्या है, इंस्टेंट सुख नहीं चाहिए मुझे, जो मेरे लिए श्रेय है वो बताइए मेरे लिए, निश्चितम, और निश्चित करके बताइए, क्योंकि मैं कन्फ्यूज्ड हूँ। अब मुझे आप, मैं आपकी शरण में आया हूँ, शिष्यस्ते हम शादी माम त्वाम प्रपन्नम। तो
आपका शिष्य बन रहा हूँ, मैं आपका गुरु बन रहा, आप मेरे गुरु हैं, मैं आपका शिष्य हूँ। तो शिष्य का मतलब क्या होता है? शिष्य का मतलब होता है जिसके ऊपर गुरु का शासन चलता है, शिष्य शब्द, कि वो गुरु की शासन में रहेगा, आप गुरु जो बोलेंगे वही वो करेगा। तो यदि हम किसी को गुरु बनाते हैं तो गुरु का मतलब ये नहीं है कि हमने उसको गुरु बना लिया, थोड़ी सी टीका लगा लिया, वो कर लिया, पहन ली कंठी माला, ड्रेस चेंज कर ली तो हमारे गुरु के, नहीं। गुरु का मतलब होता है हम उसकी शरण में चले गए, अब वो जो बोलेंगे हमें वो करना पड़ेगा। तो शिष्य का मतलब होता है शासन। तो शासन के बहुत सारे तरीके, जैसे हमारे गवर्नमेंट एग्जाम्पल, जैसे गवर्नमेंट ने कॉन्स्टिट्यूशन बनाया है, अब सब नागरिकों को वही कॉन्स्टिट्यूशन फॉलो करना पड़ेगा, और यदि हम वो फॉलो नहीं करते हम दंड के प्राप्त होते हैं। तो शासन से ही शस्त्र बनाया। यदि हम कॉन्स्टिट्यूशन को नहीं देखें तो पहले जो कॉन्स्टिट्यूशन था वो मनुस्मृति थी, पहले के ज़माने में मनुसंहिता, तो मनुसंहिता अनुसार जो चलता था वो कॉन्स्टिट्यूशन था भारत का। तो उस समय जो चलते थे, जो नहीं चलते थे वो दंड के एक तरह से भागीदारी होते थे। ऐसे ही जो व्यक्ति कॉन्स्टिट्यूशन को फॉलो नहीं करता है तो वो दंड का भागीदारी होता है। तो सदैव से हम शासन में रहेंगे, शासन में ही रहना पड़ेगा हमें, हम बने इसलिए हैं। कोई भी मुक्त नहीं है, चाहे ऊपर से ऊपर वाला व्यक्ति हो, चाहे नीचे से नीचे वाला व्यक्ति हो, हम सब किसी न किसी के शासन में काम कर रहे हैं। प्रकृति क्रियमाणानी गुणे कर्माणी सर्वशा, तो हम सब किसी न किसी के शासन में काम कर रहे हैं। तो हम जब शिष्य बनते हैं किसी को, किसी को अपना गुरु बनाते हैं, तो हम उसके शासन में चले जाते हैं। तो फिर जो गुरु बोलता है तो हमें वही करना चाहिए। यदि हम, हमारा मन नहीं कर रहा कुछ मानने का या कुछ करने का, हमें लग रहा है, तो हमें गुरु के सामने अपनी बात रखनी चाहिए, और लेकिन गुरु से अपमान नहीं करना चाहिए, गुरु का एक तरह से आज्ञा की अवज्ञा नहीं करनी चाहिए। अगर हमने, गुरु ने हमें जो आज्ञा दी वो हमें फॉलो करनी पड़ेगी। यदि आपको लग रहा है कि मैं उसको फॉलो नहीं हो, तो आप ऐसा गुरु बनाइए मत। गुरु को एक फॉर्मेलिटी नहीं है कि हमने गुरु बना लिया और बैठ गए भजन कर रहे हैं, कीर्तन कर रहे हैं, और मन में चल रहा है गुरुदेव के लिए उल्टी सीधी बातें, तो वो चीज़ गलत है। तो गुरु ही एक तरह, गुरु वो व्यक्ति है जो हमें परमेश्वर से मिला सकता है, और ऐसे गुरु की अगर हम आज्ञा का अवज्ञा कर रहे हैं तो वास्तव में हम दंड के भागीदार होते हैं परमेश्वर की नज़र में। इसलिए हमें सदैव गुरु, ऐसे पहले गुरु को बनाइए, साल भर तक उसको देखिए परखिए, तब जाके गुरु बनाइए। और एक बार जब गुरु बना लें तो फिर उसकी एक प्रपन्नम, उसको सरेंडर हो जाएं। और हम सरेंडर एक बार अगर नहीं होंगे, गुरु की आज्ञा का पालन नहीं करेंगे, खुद को ही ज़्यादा ज्ञानी मानेंगे, खुद को ही सबसे मानेंगे हम गुरु से भी बड़े हैं, तो हमारा आध्यात्मिक उन्नति नहीं हो सकती। इसलिए हमें सदैव गुरु के सामने प्रपन्नम, सरेंडर हो जाना चाहिए, लेकिन उससे पहले गुरु को अपनाना चाहिए। यहाँ पे तो श्री कृष्ण है जिनको अर्जुन जानते थे, और श्री कृष्ण से अगर जगत गुरु कौन हो सकता है? तो यही सारी चीज़ें, यही सारी लक्षण देख के अर्जुन ने अपने आप को श्री कृष्ण के समर्पण कर दिया, सरेंडर कर दिया, और निश्चित हम उनसे पूछ रहे हैं, जो मेरे लिए निश्चित हो उसको एकदम दृढ़ संकल्प करके मुझे बताइए कि मुझे क्या करना है। क्योंकि धर्म सम्मूढ, मेरा जो धर्म है क्या, कौन सा धर्म मुझे अपनाना चाहिए, कौन सा मुझे त्यागना चाहिए, मैं पूरी तरह से कन्फ्यूज हो चुका हूँ। तो इस परिस्थितियों में हम गुरु से पास जाके उनसे प्रश्न कर सकते हैं कि मैं इस परिस्थिति में क्या करूं, क्या मैं अधर्म, क्योंकि अधर्म और धर्म को चूज करना बहुत आसान है, ये अधर्म है ये धर्म है, लेकिन कभी कभार ऐसी सिचुएशंस आ जाती हैं कि दोनों तरफ धर्म खड़े होते हैं, तो हमें कौन सा धर्म अपनाना चाहिए। तो परो धर्म सबसे बड़ा जो है, परो धर्म है, परमेश्वर के प्रति का धर्म है। यदि हम वो धर्म अपनाते हैं, उसके आज्ञा का पालन करते हैं, परमेश्वर की आज्ञा का पालन करते हैं, तो हमारे को आध्यात्मिक उन्नति में कोई बाधा नहीं ला सकता। लेकिन कभी कभार ऐसी सिचुएशन, सब कुछ जानते हुए हम परप्लेक्स्ड हो जाते हैं, तो हमें गुरु की आवश्यकता पड़ती ही पड़ती है। जैसे मान लीजिए, गुरु को पहचाने कैसे, एक एग्जांपल ले लीजिए डॉक्टर का, किसी की कोई बीमारी हो गई है तो वो किताबें खोल के नहीं बैठेगा कोई व्यक्ति जो डॉक्टर नहीं है, कि मेरे को ये बीमारी होगी मैं पढ़ूँ, नहीं। एक डॉक्टर पूरी पढ़ाई करके आ चुका है, एक्सपीरियंस, आप उसके पास जाएंगे, वो पूछेंगे जो दवाई देंगे आप ले लेंगे, तो आपको पता चल जाएगा ये दवाई इसमें है। ऐसे ही गुरु है, गुरु के पास क्या है, पूरा एक्सपीरियंस है आध्यात्मिक जगत का, भौतिक जगत का। तो हम किसी मात्र पढ़ने मात्र से, किताबें पढ़ने मात्र से क्या सही है क्या गलत है ये नहीं जान सकते। हमें गुरु के पास जाना पड़ेगा, उनके शरण में जाना पड़ेगा, पहले गुरु को पहचानना पड़ेगा। तत्व ज्ञानार्थम से गुरु मेवाभि गच्छति श्रोत्यम ब्रह्मनिष्ठम। ब्रह्मनिष्ठम मतलब वो ब्रह्मनिष्ठ है, ब्रह्म में स्थित है, वही गुरु बनाने योग्य है। जो सदैव श्री कृष्ण के ही विषय में बोलता है, श्री कृष्ण का नाम जप करता है, उसका एक क्षण भी श्री कृष्ण के बिना ना बीते। सही कृष्ण तत्ववेत्ता सही गुरु है। तो यहाँ पे जाति पात, गुरु को ढूंढने के लिए जाति पात नहीं देखनी चाहिए, वो कहाँ किस कुल का है, कहाँ से आए, ये चीज़ें नहीं देखनी चाहिए। यदि वो कृष्ण तत्व का वेत्ता है तो वो गुरु है, वो कृष्ण को जानता है तो वो गुरु है, तो उसके शरण में हमको चले जाना चाहिए। और गुरु में इतना सामर्थ्य होता है
वो सब जानता है कि कैसे जो हृदय के अंदर लेयर्स बनी हुई हैं, कहाँ पे ये बंदा फंसा हुआ है। क्योंकि तो जब हम फंसे हुए होते हैं तो हम उन चीज़ों को नहीं देख सकते, क्या हमारे साथ हो रहा है क्या नहीं हो रहा। लेकिन गुरु की दृष्टि एकदम स्पष्ट होती है, उसको पता है इसके साथ क्या हुआ है क्या नहीं हुआ। तो एक एक करके हमारी परतों को खोलते चले जाते हैं और हमारे मन को एकदम शुद्ध कर देते हैं, ब्रह्मनिष्ठ कर देते हैं, खुद की तरह, स्वयं की तरह। इसलिए आज के ज़माने में आध्यात्मिक गुरु की बहुत आवश्यकता है, और आध्यात्मिक गुरु बहुत मुश्किल है ढूंढना इस जगत के अंदर। क्योंकि आध्यात्मिक गुरु वास्तव में वही है जो हमारी रियल प्रॉब्लम्स ऑफ लाइफ को सॉल्व कर सके। वो रियल प्रॉब्लम्स क्या है? जन्म मृत्यु जरा व्याधि, जन्म पुनः हम जन्म मृत्यु के चक्कर में फंसे हुए हैं, जरा बुढ़ापा व्याधि बीमारियाँ इन सब से घिरे पड़े हैं शरीर। इन बीमारियों से जो शरीर घिरा पड़ा है हमारा सारा, तो इसके बचाने के लिए हमें गुरु की शरण में जाना पड़ेगा। वो गुरु कौन है? वही गुरु वही है जो परमेश्वर, जो श्री कृष्ण के बारे में बताता है। श्री कृष्ण का जो श्री कृष्ण ने हमारे को संदेश भेजा है, वही संदेश एज इट इज हमारे सामने पेश करता है, वास्तव में वही गुरु है। तो आज के संसार में गुरु की बहुत आवश्यकता है। बिना गुरु के हम हमारे जो भौतिक, ना तो भौतिक जीवन को सही कर सकते हैं ना आध्यात्मिक जीवन को सही कर सकते हैं। तो इस श्लोक में भगवद्गीता का जो पहला ये वाला श्लोक है हमें बताता है कि भगवद्गीता को कैसे समझना है। भगवद्गीता को समझने के लिए हमें गुरु की शरण में ही जाना पड़ेगा। यदि हम बिना गुरु की शरण में जाके खुद ही प्रयास करेंगे भगवान को समझने का या खुद को समझने का, तो वो सारे प्रयास समय रहते विफल हो जाएंगे। हो सकता है थोड़ी समय हमारे पास ज्ञान आ जाए, सारी चीज़ें अध्ययन में पढ़ लिया, लेकिन उस ज्ञान को कैसे जीवन में उतारें, कैसे हम उस ज्ञान का यूटिलाइज़ करें, ये सारी चीज़ें हमें गुरु सिखाता है। और यदि हम गुरु की शरण में चले जाते हैं तो हमारी आध्यात्मिक उन्नति को कोई नहीं रोक सकता। तो आज का लाइव गीता मैसेज यही है कि हमें सदैव गुरु को ढूंढना चाहिए, हमें ढूंढने का प्रयास करना चाहिए उसको समय। और ऐसे ही नहीं कि एक ही दिन में गुरु बना लिया, नहीं, साल भर तक हमें उसे परखना चाहिए, हर चीज़ उसके देखनी चाहिए कि वास्तव में ये गुरु बनाने लायक है या नहीं है। और यदि आपको एक बार दृढ़ विश्वास हो जाता है कि हाँ ये गुरु बनाने लायक है, तो फिर प्रपन्नम, फिर आप उससे प्रश्न उत्तर नहीं करेंगे। प्रश्न उत्तर होंगे तो भगवत प्राप्ति समझने के लिए, भगवत तत्व को समझने के लिए, खुद को समझने के लिए। जो चीज़ें समझ में नहीं आए वो प्रश्न कर सकते हैं, लेकिन ये प्रश्न करना कि मैं आपसे ज़्यादा जानता हूँ वो कर रहा हूँ, ये अहंकार के साथ हम गुरु के पास चले जाएंगे बिना प्रपन्नम, बिना शरणागति लिए, मात्र ये एक पाखंड कहलाएगा और कुछ नहीं कहलाएगा। इसलिए हमें वास्तव में सच्चे हृदय से गुरु की तलाश करनी चाहिए। और यदि हम सच्चे हृदय से गुरु की तलाश करेंगे तो कृष्णा जो है सबके हृदय में विद्यमान है, और वही कृष्णचंद्र ही हमें अब सच्चे गुरु तक मिला देंगे और हमारा मार्गदर्शन करेंगे गुरुओं के द्वारा, संतों की वाणी के द्वारा। और यदि हम सच्चे मार्गदर्शन को समझते हुए पहचानते हुए आगे बढ़ते रहेंगे तो हमारी आध्यात्मिक उन्नति, हम अपने जीवन के जो मनुष्य जीवन का जो परम लक्ष्य है श्री कृष्ण का, उसको प्राप्त कर सकते हैं। इसलिए बोला गया कि ओम अज्ञानम तिमरन दश से ज्ञानंजन शलाक है, शलाक मशाल, अंधेरे के अंदर मशाल के समान होता है हम ज्ञान, गुरु का ज्ञान। तो गुरु जो होता है हमें अंधेरे से निकाल के प्रकाश की ओर लेके जाता है। तो यदि हम सदैव गुरु की शरण में जाएंगे, गुरु के वचन सुनेंगे, उनके वचनों में निष्ठा रखेंगे, विश्वास रखेंगे, तो हमारा जो आध्यात्मिक जीवन सफल है। और गुरु भी कौन होना चाहिए? किसी ना किसी परंपरा में आना चाहिए। लेकिन हाँ, विरले होते हैं जो बिना परंपरा आए भी गुरु बन सकते हैं। क्योंकि यहाँ पे लिखा है किबे विप्र किबे न्यासी शूद्र किबे वे, चाहे कोई शूद्र हो चाहे न्यासी हो, लेकिन वो कृष्ण तत्व को जानता है। और कृष्ण तत्व को जानना गुरु के बिना असंभव है। अगर कोई कृष्ण तत्व को जान रहा है, किसी को समझ रहा है, वो किसी न किसी गुरु के संपर्क में आया ही है। ये पॉसिबल ही नहीं कि बिना गुरु के संपर्क में आए हम कृष्ण तत्व को समझ जाएं। इसलिए हमें सदैव ऐसे गुरु को ढूंढ के उसकी शरण ग्रहण करनी चाहिए। और वो गुरु क्या करता है? जैसे ही हम उसकी शरण में जाते हैं तो वो हमारी जितनी भी हमारी प्रॉब्लम्स हैं वो सॉल्व हो जाते हैं। तो हम परप्लेक्स से कन्फ्यूज नहीं रहते क्या सही है क्या धर्म है। यदि हम गुरु की शरण में चले जाते हैं, गुरु के पास सारी नॉलेज होती है, भौतिकता का भी ज्ञान होता है, क्योंकि वो परंपरा से आ रहा है। जिसने संसार रचा है उसकी परंपरा से आ रहा है, तो वही जो संसार रचा है वही तो जानेगा कि इससे कैसे बाहर निकला जाता है। तो जब वो प्रमाणिक गुरु के थ्रू हमारे पास आते हैं और हमें अपना ज्ञान देते हैं, हमें प्रवचन देते हैं, हमें वो सुनते रहना चाहिए और परमेश्वर प्राप्ति की तरफ आगे बढ़ते रहना चाहिए। हरे कृष्णा। ओम विष्णु पदाय कृष्ण प्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेषाशून्यवादी पाश्चात्य देशतारिणे जय
श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्री वासादि गौर भक्त वृंद हरे आज का ये जो भजन है वो चैतन्य महाप्रभु के चरणों में अर्पित है। भगवान के शुद्ध भक्त द्वारा लिखे हुए जो भजन होते हैं वो अपने आप में संगीत में होते हैं, उनको संगीत की आवश्यकता नहीं होती, लेकिन हम भजन में संगीत का थोड़ा सा इस्तेमाल करते हैं। लेकिन संगीत का मतलब ये नहीं है कि भजन जो है उसके जो मिठास है वो संगीत पर निर्भर करती है, नहीं। एक्चुअली संगीत संगीत में हो जाता है जब वो ऐसे भजनों में गाया जाता है, इसलिए ऐसे भजनों में हो सकता है सुरताल की कमी हो, लेकिन ये जो भजन इतना प्यारा है, जैसे कबीर दास जी ने बोला है, बिन बाजा झनकार बजे यहाँ, कि भगवान के भजन में, भगवान के नाम स्मरण में, उनकी लीलाओं में, उनके यशगान में बिन बाजा ही मन के अंदर झनकार बजने लग जाती है। तो इसी भाव को लेते हुए आज का ये भजन चैतन्य महाप्रभु के निज चरणों पर अर्पित है। सुंदर बाला सचिर दुलाला नाचत श्री हरि कीर्तन में, सुंदर बाला सचिर दुलाला नाचत श्री हरि कीर्तन में, भाले चंदन तिलक मनोहर, भाले चंदन तिलक मनोहर, अलका शोभित पोलन में, सुंदर बाला सचिर दुलाला नाचत श्री हरि कीर्तन में। सिर चूड़ा दरसी वाले वन फूल माला ही पर डोले, वन फूल माला ही पर डोले, पहिरन पीत पीतांबर शोभे नूपुर रुनु जुनु चरणों में, सुंदर बाला सचिर दुलाला नाचत श्री हरि कीर्तन में। राधा कृष्ण एक तनु है, राधा कृष्ण एक तनु है, निधुवन माजी बंसी बजाए, निधुवन माजी बंसी बजाए, विश्व रूप की प्रभु जी सही आवत प्रकट ही नदिया में, सुंदर बाला सचिर दुलाला नाचत श्री हरि कीर्तन बाला सचिर दुलाला नाचत श्री हरि कीर्तन में। कोई गायत है राधा कृष्ण नाम, कोई गायत है हरि गुण गान, कोई गायत है हरि गुण गान, मंगल तान मृदंग रसाल, भजत है कोई रंगन में, सुंदर बाला सचिर दुलाला नाचत श्री हरि कीर्तन में। हर हरे कृष्णा हरे कृष्णा हरे हरे।
हरे कृष्णा हरे कृष्णा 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 हरे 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 रामा Hare
hare rama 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 hare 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 krishna The beautiful darling son of Mother Sachi is dancing in the kirtan of Lord Hari's name. His forehead adorned with sandalwood tilak enchants everyone's mind as his beautiful locks of hair shine splendidly as they bounce upon his cheek. His hair is wrapped in a top knot and a garland of forest flowers sways upon his chest. And wearing brilliant yellow silken garments, he dances as anklets tinkle pleasingly and rhythmically. Shri Radha and Krishna, who dance together in grooves of Niduvan with a flute, have combined as one transcendental form. In this form, the Lord Vishwarup has come and manifested himself in the town of Nadia. Some in that spectacular performance sing the names of Radha Krishna. Some glorify Lord Hari by praising his transcendental qualities, while others play frivolently the auspicious rhythms of the sweet and relishable Mridanga drums. All this takes place.